हेलो दोस्तों, एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने ईयरफोन को रिपेयर कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास कोई ईयरफोन है और अगर उसका स्पीकर काम नहीं करता है या फिर उसकी लीड वगैरह खराब हो जाती है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए, ये मेरे पास में एक ईयरफोन है और ये रिपेयर के लिए आया है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो लीड है वो खराब हो गई है और इसका एक स्पीकर जो है वो काम नहीं कर रहा है, ये वाला स्पीकर। ठीक है, तो दोस्तों आज हम इसको रिपेयर करने वाले हैं और इसको बिल्कुल फ्री में कैसे रिपेयर करेंगे वही मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम ईयरफोन में आना एक आम बात है। किसी भी ईयरफोन में ये प्रॉब्लम आ जाती है कि कभी इसका स्पीकर काम नहीं करता है तो इसकी लीड जो है वो यहां से टूट जाती है। कभी कभी इसके ऑक्स के सॉकेट से भी लीड इसकी टूट जाती है यहां से। तो दोस्तों, इसको आप कैसे रिपेयर करेंगे इसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखें। और दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके ईयरफोन में है तो आप इसे कैसे रिपेयर करेंगे। देखिए दोस्तों, इस ईयरफोन में प्रॉब्लम यही है कि इसकी जो लीड है वो आप देख सकते हैं कि यहाँ से ये कट गई है। ठीक है, इसकी वायर भी निकल रही है और ये बुरी तरीके से खराब हो गई है और इस स्पीकर में इसके साउंड भी नहीं आ रही है। अभी दूसरे स्पीकर की बात करें तो देखिए ये भी यहाँ से खराब हो गई है। दोस्तों, इसको हम फ्री में कैसे रिपेयर करेंगे, चलिए वो ही मैं आपको सबसे पहले तो बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो ईयरफोन है ये लोकल कंपनी का ईयरफोन है, किसी ब्रांडेड कंपनी का नहीं है। ठीक है, एक ईयरफोन आपको मैं और दिखाता हूं। देखिए दोस्तों, ये ईयरफोन है और अगर बात करें इसके स्पीकर की तो स्पीकर इसके बिल्कुल सेम है। और दोस्तों, अगर हम इसको मोबाइल में लगाते हैं तो आवाज है वो नहीं आती है। तो दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इसको इसके स्पीकर हम निकाल लेंगे इस ईयरफोन के। और ये जो स्पीकर है एकदम फ्रेश है और इसकी वायर भी खराब नहीं है। तो दोस्तों, हम इसके स्पीकर निकाल के उस ईयरफोन में लगा देंगे, क्योंकि दोस्तों ये मेरे पास में ईयरफोन जो है वो खराब पड़ा हुआ था बहुत टाइम से। और दोस्तों, ऐसे खराब ईयरफोन आपके पास भी जरूर होंगे, ये दोस्तों सभी के पास होते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने इनको कहीं पर रख दिया है और फेंका नहीं है तो आज ये आपके काम आने वाले हैं। आप इनके स्पीकर का यूज कर सकते हैं अपनी ईयरफोन को सही करने के लिए। तो दोस्तों, मैं क्या करता हूं, सबसे पहले इस स्पीकर को जो है वो निकाल लेता हूं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस तरह से जो है दोनों स्पीकर्स को लीड से अलग कर लिया है। ठीक है, अब दोस्तों हम सबसे पहले इन स्पीकर को चेक करेंगे। और दोस्तों, स्पीकर को चेक करने के लिए आपको जो मीटर है उसको कंटिन्यूटी मोड पर आपको कर लेना है। ठीक है, यहाँ पर आपको बीप की आवाज आएगी अगर स्पीकर हमारा सही होगा तो हम क्या करते हैं, एक एक करके दोनों स्पीकर को सबसे पहले चेक कर लेते हैं। ठीक है, और देखिए दोस्तों, ये हमारा स्पीकर ठीक है, इसमें बीप की आवाज हमें आ रही है। इसी तरह से हम इस दूसरे स्पीकर को भी चेक करेंगे। तो दोस्तों, इसमें भी हमें बीप की आवाज आ रही है। तो फिलहाल हमारे जो ये स्पीकर हैं जो कि हमने ईयरफोन से निकाले हैं, तो ये दोनों स्पीकर ठीक हैं। अब दोस्तों, हम क्या करेंगे, इन पुराने वाले स्पीकर को हम यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है, मैं इनको सबसे पहले तो बीच में से खोलकर इसे अलग कर लेता हूँ और स्पीकर जो है उनको निकाल लेता हूँ बहुत ही आसानी से। दोस्तों, अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको स्पीकर की जो वायर्स हैं उसमें से दोस्तों एक वायर को आपको जो है वो लगाना है आर पर और दूसरी वायर जो आपको बीच में लगा देना है। वैसे ही आपको दूसरे स्पीकर की एक वायर आपको एल पर लगाना है और दूसरी वायर बीच में लगाना है। यानी कि दोस्तों, दोनों स्पीकर की एक एक वायर आपको साइडों में लगाना है और एक एक वायर जो है उसको आपको बीच में दोनों स्पीकर की एक एक वायर को एक जगह आपको बीच में लगाना है। ठीक है, बीच वाली वायर जो है हमारी ग्राउंड है। और बात करते हैं हम इस वायर की, तो ये राइट साइड की वायर है और ये वायर जो है ब्लू कलर वाली ये लेफ्ट साइड की वायर है। ठीक है, तो इस तरह से इसके कनेक्शन होंगे।
तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमने इसकी तीनों वायर्स जो हैं उनको अलग कर लिया है। ठीक है, अब हम नए वाले स्पीकर जो हैं वो इसमें लगाएंगे। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, ये दोनों स्पीकर मेरे पास में हैं और इन दोनों स्पीकर्स की एक एक वायर को पहले तो मैं जॉइंट कर लेता हूँ आपस में। ठीक है, देखिए दोस्तों मैंने कुछ इस तरह से इसकी जो ग्राउंड वाली वायर है उसको जॉइंट कर लिया है दोनों स्पीकर की। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि इस वायर को लगा लेते हैं आसानी से। दोस्तों आप कोई सी वायर कहीं भी लगा सकते हैं, बस आपने जो दो वायर जॉइंट की हैं दोनों स्पीकर की, वो वायर आपको बीच में ही लगाना है। बाकी लेफ्ट राइट की वायर आप इधर की उधर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है इसमें। तो हमने एक वायर लगा दी है, अभी हम बीच वाली वायर जो है उसको लगा लेते हैं कुछ इस तरह से। अब दोस्तों हम तीसरी वायर को भी लगा देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमने इसकी तीनों वायर्स जो हैं वो लगा ली हैं। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे। और दोस्तों इसको बंद करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो ये वायर है इसमें यहाँ पर आपको फेविक्विक लगा लेना है ताकि ये वायर जो है वो बाहर को ना निकले, ये अच्छे से जो है वो इसमें चिपक जाए। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको सेट कर दें ताकि ये टूटे नहीं और बाहर को भी ना निकले। तो दोस्तों कुछ इस तरह से ही आपको इसको बंद करना है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं ये जो क्लोज कर रहा हूं। तो दोस्तों आपको भी कुछ इस तरह से ही बहुत ही सावधानी से इसको बंद करना है और इसमें वायर जो है वो बाहर की साइड को ना निकले। और सबसे लास्ट में आपको इसको चिपका कर फेविक्विक से यहाँ पर आपको ट्यूब लगाना है ताकि ये अच्छी तरह से जो है वो बंद हो जाए और वायर जो है वो बाहर को ना खींचे। ठीक है दोस्तों, ईयरफोन जो है वो काफी अच्छी तरीके से जो है वो ठीक हो गया है। और दोस्तों अब हम क्या करते हैं कि एक बार से इसकी साउंड जो है उसको भी मैं चेक कर लेता हूँ कि दोनों स्पीकर जो हैं वो इसके बज रहे हैं या नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें एक सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ। ठीक है, अभी मैं आवाज जो है इसकी वो फुल कर देता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ईयरफोन जो है वो आ गई है। ठीक है, और अगर इसकी साउंड की बात करें तो आप इसकी साउंड सुन सकते हैं, काफी इसमें साउंड आ रही है। तो दोस्तों आपने सुना कि आवाज जो है इसकी कितनी क्लियर आ रही है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने ईयरफोन को रिपेयर कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अगर आपके पास कोई पुराने ईयरफोन पड़े हैं तो आप उसके स्पीकर को यूज कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों वीडियो को आप लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी आल पर दबा दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।